Assalamu alaikum. Good morning, students. How are you? I hope आप सब ठीक होंगे. Today is our English class. Okay. तो last class में हमने 3 sounds जो है वो learn किए थे. आ, बा और खा. ठीक है. आज हम दा को learn करेंगे. Okay. चलिए पहले मैं आपको phonic song सुनवा देती हूँ ताकि आपको recall हो जाए दोबारा से sounds. Okay. Carefully सुनेंगे. Welcome back. Again सुनते हैं. Hat. I is for igloo, igloo. J is for juice, juice. K is for kitten, kitten. L is for lemon, lemon. M is for mittens, mittens. N is for nest, nest. O is for orange,
ये हमारा फोनिक्स सॉन्ग था। ठीक है, अब हमने लास्ट क्लास में आ बा और था से रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स देखे थे। ठीक है, अब जो है हम आज डा लर्न करेंगे। ठीक है, दिस वन इज कैपिटल डा and this one is small da. Okay, say loud these words starting with the letter da. Da for duck. Okay, अब आप अपनी बुक पेज नंबर 14 भी ओपन कर लें, उसमें भी ये सारे लेटर्स हैं। ये इस लेटर से रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स हैं। ठीक है, जल्दी से ओपन करें पेज नंबर 14। Da for duck. Da for duck. मेरे साथ साथ रिपीट करेंगे। Da for doll. Number one is da for duck. Second, da for doll. Da for donkey. Da for donkey. Again repeat करेंगे। Da for duck. Da for doll. Da for donkey. Next, da for driver. The last one is da for dog. दोबारा से रिवाइज करेंगे। Da for duck. Da for doll. Da for donkey. Da for driver. And da for dog. Okay. Now it's time to revision. ठीक है, अब हमने क्या करना है, आपने क्या करना है कि जो आपके नेक्स्ट पेज पे पेज नंबर 15 पे डा लोअर केस लेटर ऑफ डा लिखा हुआ है, इसको आपने ट्रेस करना है और फिर उस डॉट से लेकर ऊपर जाना है और फिर पहले डॉट से लेके गोल घुमाना है, देन ऊपर जाना है और इससे क्या बनेगा, स्मॉल लेटर ऑफ डा। ये आपने होमवर्क में करना है। ठीक है, इसी तरह जिन्होंने प्रीवियस क्लास नहीं ली थी वो अपना प्रीवियस वर्क कंप्लीट करेंगे। आ भा और खा, सही है, उससे रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स मैंने आप लोगों को पढ़ाए थे और आप लोगों को वर्क दिया था। अब आप लोगों ने क्या करना है कि अपनी बुक के पेजेस में जहाँ भी आपने जो कंप्लीट नहीं किए प्रीवियस उन्हें कंप्लीट करना है। सही है कि हम बा और आ बा और खा और डा को लिखेंगे कैसे, लोअर केस मतलब छोटी दो लाइंस में, 2 लाइंस में कैसे लेटर्स लिखते हैं ये लिखकर आपको सीखना है। ठीक है, आज हमने डा तक पढ़ लिया। अब उसके बाद जो है वो हमारा रिवीजन टाइम है। पहले मैं आप लोगों को सारे लेटर्स रिवाइज कराती हूँ कि इनके साउंड्स कौन से होते हैं और इससे कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स आते हैं। देन हम रिवीजन टाइम करेंगे बुक
बुक के पेजेस से, ठीक है। Click the lines that match the axe to pictures beginning with the letter A. ओके, अब हमने क्या करना है, कि हमने x, ए से ए फॉर x आता है, ठीक है। तो हमने x से उन ऑब्जेक्ट्स को मैच करना है जो a से आते हैं, ठीक है। एप्पल, यस, a फॉर एप्पल, ओके। एंकल, यस, a for ankle. And apricot, A for apricot. तो ये and this is camel. तो camel तो खास आता है, तो हम इसे ज्वाइन नहीं करेंगे, ठीक है। ये हो गई हमारी एक्टिविटी 1 रिलेटेड टू A. Color the bears, showing the letter B. यस, अब हमने क्या करना है, हमने उन बी लेटर, उन बेयर्स को कलर करना है जिनमें बी लेटर लिखा हुआ है। हम स्टार्ट करते हैं। यस, ये we have done. There are 3 balloons. There are 3 bears who have letter B. ठीक है। Click the lines that match the letter C to the pictures beginning with the same letter. ओके, अब हमने लाइंस जो है वो करनी है कि उन ऑब्जेक्ट से जो सी से आते हैं। सी मीन्स था, हैमर, यस, एप्पल, नो, हैंडल, यस, कैरेट, यस। तो खा से कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स आए, कैमल, कैंडल एंड कैरेट, ठीक है। Color the dove, showing the letter D. Then select the pictures beginning with the same letter. ओके, अब जो डव है उसमें हमने कलर करना है जिसमें डी लिखा हुआ है। किस में लिखा है, इज दिस वन और दिस वन? फर्स्ट वन, दिस वन। तो हम इसमें कलर कर देंगे, ओके। एंड ड फॉर डॉल, ड फॉर ड्रम। और ये तो ग्लास है, तो वो तो गा से आता है, तो हम इसको नहीं करेंगे, ओके। ये हमारा जो है वो एक्टिविटी हो गई अकॉर्डिंग टू आवर लेटर्स, ठीक है। आ, बा, खा एंड डा, ठीक है। अब मैंने आपको रिवाइज भी करवा दिया। अब हम बुक में जो रिवीजन टाइम है वो करेंगे। डन, लेट्स स्टार्ट। Okay, open book page number 16. Look at the picture and write A, B, C और D at the correct place. अच्छा, अब इन्होंने हमें मिक्स दे दिए, ठीक है। हमें मिक्स A, B, C और D से रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स दे दिए। तो अब हमने प्रीवियस पढ़ा था ना किस किस लेटर से कौन सा ऑब्जेक्ट आता है। तो अब हमने क्या करना है, हमने फर्स्ट लेटर लिखना है हर पिक्चर का, ठीक है। तो नंबर 1 इज this one. तो ये क्या है, this is balloon। तो हम यहाँ पर B ऐड कर देंगे। आप भी मेरे साथ साथ अपने नोटबुक में नोट डाउन कीजिए। और स्मॉल लेटर जो है वो 2 लाइंस में आएगा, ओके। जैसे मैंने लिखा है ऐसे आएगा। ये सारे वही ऑब्जेक्ट्स हैं जो हमने प्रीवियस क्लास में पढ़े थे और ये हमारी बुक में भी है, ओके। The next one is cow. तो cow का फर्स्ट लेटर क्या है, C। ऐसे,
जल्दी जल्दी लिखेंगे मेरे साथ साथ. This one is एक दफा आप लोगों को रिवीजन करवा देते हैं. पहले हम अल्फाबेट्स देख लेते हैं, कैपिटल एंड स्मॉल अल्फाबेट्स. ठीक है, उसके बाद हम लिखेंगे ताकि आपको लिखना आसान हो जाए. Color the boxes with capital letters. Yes, capital letters means uppercase letters. हम उनको जो है वो कलर करेंगे. This one is capital letter. A. N is the capital letter. U is a capital letter. O is a capital letter. E is a capital letter. And T is also a capital letter. हमने किनको कलर किया? कैपिटल लेटर्स को कलर किया. ओके, Color the boxes with small letters. अब हमने क्या करना है, जिनमें स्मॉल लेटर्स है बॉक्सेस में उनको कलर करना है. R, B, O, F, M, N and C. ठीक है, स्मॉल लेटर्स मीन लोअर केस लेटर, वो लेटर्स जो 2 लाइंस में लिखे जाते हैं. ओके, Pick the letters from the parachute and add it to complete each word. अब हमारे जो है हमारी Color the एक्टिविटी boxes with small ये दो ही letters. थी. ठीक है, तो मैंने आपको स्मॉल लेटर्स बता दिए, ये हैं, और कैपिटल लेटर्स Color the ये हैं boxes जिनको with हमने capital कलर letters. किया था. ठीक, अब हम जो है उसको इजीली समझ सकते हैं जो हमने लिखा है, जो हमारी एक्टिविटी है. ठीक है, मैं आपको एक दफा प्रीवियस जो उसका है उसको भी रिकॉल करवा देती हूँ लेटर्स. ठीक है, A for apple. A for X. A for aunt. A for alligator. अब इसको आपने केयरफुली सुनना है ताकि जब हम वो जो मिक्सिंग लेटर्स हैं उनको रीड करें, उनमें जो हमारा रिवीजन टाइम है उसमें जो हमने लेटर्स लिखे हैं वो हमें समझ आ जाए पिक्चर देखकर कि इसकी किससे शुरू होगी. ठीक है, A for alligator. B for butterfly. B for butterfly. B for balloons. B for bird. B for ball. C for car. C for car. C for cow. C for cow. C for cake.
C for cat. ठीक है, ये थे हमारे प्रीवियस लेटर्स. अब ये दोबारा से मैं आपको डा से जो रिलेटेड है वो रिपीट करवा देती हूँ. डा फॉर डक, डा फॉर डॉल, डा फॉर डंकी, डा फॉर ड्राइवर, डा फॉर डॉग. डन. अब हम ये एक्टिविटी करेंगे. ठीक है, अब हमने देखे पीछे पढ़ा था ना बा फॉर बलून, तो हमने यहाँ पे बा और उसको बी भी कहते हैं वो हमने यहाँ ऐड कर दिया. एंड सी फॉर काउ हमने यहाँ पे सी ऐड कर दिया. आप भी अपने साथ साथ मेरे साथ साथ आप भी लिखेंगे. ठीक है, दिस वन इज एलिगेटर. तो एलिगेटर क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? फर्स्ट लेटर एलिगेटर का आ मीन्स ए. तो यहाँ पर हम स्मॉल ए पुट कर देंगे. ठीक है, आप भी पुट करें अपनी बुक्स में. जिन्होंने बुक्स नहीं ली है वो बुक्स बाय कर लें, क्योंकि हम बुक से ही रिलेटेड वर्क करेंगे. ओके, दिस वन इज डा फॉर डक. यस, डा फॉर डक. यहाँ पर हम डी मेंशन करेंगे. तो हम दोबारा से कर लेते हैं. डक का जो फर्स्ट लेटर है वो क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? डा. ठीक है, देखिए हमने यहाँ पे डा पुट कर दिया. डा फॉर डक. दिस वन इज बॉल. तो इस क्या होगा, इधर कौन सा लेटर आएगा? क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है बॉल का फर्स्ट लेटर? बा फॉर बॉल. यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे बा आएगा. बा एंड बी सेम लेटर. बा फॉर बॉल. ओके, ये क्या है जो एक बॉय के हाथ में? एप्पल. एप्पल हमने किससे पढ़ा था? ए से. ए फॉर एप्पल. यहाँ हमने ए पुट कर दिया. ठीक है, दिस वन इज कैट. तो कैट किससे मैंने आपको अभी पढ़ाया था? सी. सी फॉर कैट. तो ये यहाँ पर हम पुट करेंगे सी. सी फॉर कैट. एस. ठीक है, आप भी साथ साथ जल्दी जल्दी जो है अपनी बुक में कंप्लीट करेंगे. जो मैं लेटर्स लिख रही हूँ आप भी लिखेंगे. एंड लास्ट वन इज डॉग. डा फॉर डॉग. ये तो हमने अभी पढ़ा है. यहाँ पे आ गया है डा. सही है. हैव यू डन ऑल? हरी अप, डू इट फास्ट. जल्दी जल्दी से इसको कंप्लीट करें. इसके बाद हमने एक नेक्स्ट पेज और करना है.
डन? ओके, नेक्स्ट पेज पे आ जाए, पेज नंबर 17। पेज नंबर 17 पे क्या है? मैच द पिक्चर्स विद करेक्ट लेटर। तो ये एक्स है, तो एक्स किससे आती है? ए, बी, सी और डी। ए किससे आती है? एक्स। क्या साउंड आ रहा है? एक्स, ए। तो हम इसको ए से ज्वाइन कर देंगे, लाइक दिस। आप भी ऐसे ही करेंगे, ज्वाइन कर दें। सेकेंड इज बास्केट। ए, बी, अब हमारे पास ए तो कंप्लीट हो गया, अब हमारे पास है बी, सी एंड डी। तो बास्केट, क्या साउंड आ रहा है? बास्केट, बा। तो हम इसे बा से ज्वाइन कर देंगे, लाइक दिस। ओके ओके, अब हमारे पास टू ऑब्जेक्ट्स रह गए, कैट, कैट, सी और डी। कैट का फर्स्ट लेटर क्या साउंड कर रहा है? कैट, ख, सी। तो हम इसको सी से ज्वाइन कर देंगे, ऐसे। डन? वेरी गुड। आप भी ऐसे ही ज्वाइन करेंगे, स्केल से ज्वाइन करेंगे ताकि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो। देन डक, डक का फर्स्ट लेटर क्या साउंड कर रहा है? डक, डक, डा, दिस वन। तो हम डा को डक से ज्वाइन कर देंगे, ऐसे। हैव यू डन? आ, ब, ख और डा से क्या हुआ? हमने ज्वाइन कर दिए ऑब्जेक्ट्स, रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स। नेक्स्ट है राइट द करेक्ट लेटर्स इन फ्रंट ऑफ द इमेज। अब ये पिक्चर देखनी है और इनका फर्स्ट लेटर हमें राइट डाउन करना है। तो ये तो हमें दिख रहा है कि ये है आंट। तो आंट का फर्स्ट लेटर क्या साउंड कर रहा है? आंट, आ। ओके, तो हम यहाँ पर आ लिख देंगे, लाइक दिस। आपने ऐसे लिखना है, सेंटर में, जैसे मैंने लिखा है। जल्दी से लिखे। अब देखें, आ से एंट भी आता है और आ से एक्स भी आता है, ठीक है? तो हर लेटर से डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स और थिंग्स और एनिमल्स के नेम्स आते हैं, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। नेक्स्ट इज बॉल। तो बॉल का क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? बॉल, ब। ब मीन्स बी। यहाँ पर हम बी मेंशन कर देंगे, ऐसे। ओके, ये नेक्स्ट है केक। केक क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है? केक, केक, खा, खा मीन्स सी।
यहाँ पर हम सी पुट करते हैं, लोअर केस ऑफ सी। जैसे टीचर कर रही है, आपने ऐसे ही पुट करना है इसको। देखिए ऐसे मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया ताकि आपको इजीली विजिबल हो जाए। ठीक है, अब लास्ट क्या है, डॉग। तो डॉग क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, अब देखिए सी से हमने ऊपर कैट थी हमारे पास ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर सी फॉर केक। ठीक है, वहां पे बी फॉर बास्केट थी और यहाँ पर हमारे पास बी फॉर बॉल। तो हर वर्ड से, हर लेटर से डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के नेम्स आते हैं। अब यहाँ पे डी फॉर डक थी, तो यहाँ पे डी फॉर डॉग। वेरी गुड। ऐसे हम डी कर देंगे। सही है। हैव यू डन? तो आज हमने ए, आ, भा, खा और डा के लेटर्स को रिवाइज किया, उनसे रिलेटेड एक्टिविटीज की, और हमने डा को लिखा भी है। तो आपने भी ऐसे ही लिखना है, जैसे उन्होंने डॉट्स को पहले ट्रेस करना है, देन आपने नीचे खुद से लिखना है। ठीक है, अब आपका होमवर्क ये है कि आपने ये डा लिखना है और आपका जो प्रीवियस होमवर्क है उसको कंप्लीट करना है जिन्होंने फर्स्ट क्लास नहीं ली थी। ठीक है, सारे जो उनके लेटर्स हैं उनको कंप्लीट करना है, लिखना है, ताकि हमें लोअर केस ऑफ अल्फाबेट्स लिखने आ जाए। ठीक है, और रिवाइज करने हैं ये एक्टिविटी जो हमने रिवीजन वर्क में की है। ओके, तो ये आपका होमवर्क है कि आपको रिवाइज करना है लेटर्स को, और जो आपका वर्क कंप्लीट नहीं है उसको कंप्लीट करना है। सही है। दिस इज द एंड ऑफ आवर क्लास। ओके, तो आप लोगों ने, मैंने जो आप लोगों को आज लेटर्स पढ़ाए हैं इनको रिकॉल करना है, हो सके तो फोनिक्स को दोबारा से सुनना है ताकि आपको साउंड्स प्रोड्यूस करने में आसानी हो। जब आपको साउंड समझ आ जाएंगे तब आप जो है इजीली आपको पता लग जाएगा कि कौन सा वर्ड किस लेटर से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, तो केयरफुली आप उसको फोनिक्स को घर में भी सुनेंगे। सही है। ओके, स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज।